हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ओम प्रकाश देशमुख। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ और वेट कफ, इसके जो डिफरेंसेस है इनके बारे में। बहुत बार खास करके जो पीडियाट्रिक सेक्शन है बच्चों में खांसी ड्राई है या प्रोडक्टिव है, मतलब वेट कफ है, ये हमको पहले शुरुआत में 2-3 दिन में बहुत बार समझ में नहीं आता है, खास करके पेरेंट्स को। बहुत बार ऐसा होता है कि प्रोडक्टिव कफ या वेट खांसी रहती है, लेकिन पेरेंट्स ड्राई कफ है या सूखी खांसी है ऐसा बोल के बहुत बार सूखी खांसी की दवा मेडिकल से लेके आते हैं, या पुरानी कुछ अगर दवा घर पे है जो ड्राई कफ के लिए कभी प्रिस्क्राइब किया था वो स्टार्ट कर देते हैं। तो इससे खांसी कम तो नहीं होती है, उल्टा बढ़ जाती है खांसी। क्योंकि जैसे बच्चों में खास करके जो 5 साल के जो उम्र के कम बच्चे हैं, मतलब जो 3-4 साल या फिर 1 साल 2 महीना, तो जो भी बिलो 5 ईयर्स के चिल्ड्रन हैं उनमें जनरली 90% ऑफ द टाइम प्रोडक्टिव कफ ही होता है, मतलब वेट कफ ही होता है। भले ही आपको शुरुआत में लगेगा वो ड्राई कफ है या सूखी खांसी है, लेकिन जैसे 1 या 2 दिन में उसको छाती में स्पूटम या जिसको हम म्यूकस बोलते हैं वो तैयार हो जाएगा, और बाद में आपको छाती में से ऐसी खरखर या ऐसी खरखर जैसी आवाज़ आएगी, कुछ विजिंग साउंड सी, कभी अस्थमेटिक खांसी अगर रही तो विजिंग साउंड भी आ सकते हैं सीटी बजे जैसे। और ये खांसी जो डिफ्रेंशिएट हम करते हैं जैसे खांसी रात को ज़्यादा रहेगी या अर्ली मॉर्निंग ज़्यादा रहेगी, ये दो जो अगर सिम्टम्स है तो आप समझ लीजिए कि ये प्रोडक्टिव कफ, वेट कफ या मतलब कफ विथ एक्सपेक्टोरेशन जिसको हम बोलते हैं वो है। ये ड्राई कफ नहीं है। ड्राई कफ जनरली डे टाइम में ज़्यादा रहता है, और अगर सोने के बाद कफ बढ़ रहा है, खांसी बढ़ रही है, तो दैट इज़ मोर इन फेवर ऑफ अस्थमेटिक कफ और वेट कफ। अस्थमेटिक कफ के लिए, वेट कफ के लिए जनरली दवा जो है लगभग थोड़ी बहुत सिमिलर ही आती है, 1-2 कंपोजिशन चेंज रह सकते हैं, लेकिन मेन जो उसमें दवा रहती है वो रहती है ब्रोंकोडायलेटर, जिसका काम रहता है हमारी सांस की नली जो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है उसको डायलेट करना, और ताकि बच्चा सांस अच्छे से ले पाए और जो म्यूकस अंदर चिपका हुआ है उसको आसानी से बाहर निकाल पाए। साथ ही म्यूकस को हम पतला करके बाहर निकालने के लिए नेबुलाइज कर सकते हैं बच्चों को। गर्म पानी के, अगर एडल्ट है या थोड़ा बड़ा बच्चा है तो उसको गर्म पानी से शावर दे सकते हैं, स्टीम इनहेलेशन दे सकते हैं, जिससे जो म्यूकस है वो थोड़ा सा लिक्विफाई हो जाए और बाहर निकलने में उसको आसानी हो। तो ये वेट कफ रहता है। और वेट कफ जनरली जो है वो होता है इन्फेक्शन से, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, वायरल हो सकता है, बैक्टीरियल हो सकता है, और अस्थमेटिक खांसी जो है इसमें भी वेट कफ आता है। तो ये जो है ये थोड़ा सा सीरियस रहता है, सीरियस इन द सेंस इसको हमको एंटीबायोटिक्स वगैरह देके ट्रीट करना पड़ता है। अगर इसका हम अर्ली इलाज करते हैं तो ये तुरंत ठीक हो जाता है, अगर लेट करते हैं तो कभी कभी इंजेक्शंस या इंजेक्टेबल एंटीबायोटिक्स देने का काम गिरता है, ओरल एंटीबायोटिक से ठीक काम नहीं होता है। तो इसलिए अगर प्रोडक्टिव कफ है, वेट खांसी है, तो आप तुरंत डॉक्टर की सलाह लीजिए। ज़्यादा देर तक घर पे वेट मत कीजिए और अपने मन से कफ सिरप मत दीजिए, क्योंकि बच्चों में वैसे भी हमको कफ सप्रेस नहीं करना है, खांसी को बाहर निकालना है, कफ को बाहर निकालना है। कफ जब भी आप सप्रेस करोगे तो क्या होगा कि इन्फेक्शन अंदर के अंदर दबा रहेगा और वो स्प्रेड अप हो जाएगा। जब ड्राई कफ रहता है, खास करके जो 5 साल के ऊपर के जो बच्चे हैं, इनमें एक आध बार ड्राई कफ हो सकता है। प्रोडक्टिव कफ किसी में भी हो सकता है, एडल्ट में भी, बच्चों में भी, लेकिन जनरली बिलो 5 ईयर्स प्रोडक्टिव कफ ज़्यादा रहता है। ऐसा नहीं कि ड्राई कफ नहीं हो सकता, लेकिन प्रोडक्टिव कफ 90% ऑफ द टाइम इट इज़ वेट कफ बिलो 5 ईयर्स। अगर ऊपर है 5 साल के ऊपर के बच्चे तो उनमें दोनों हो सकता है। लेकिन अगर जब ड्राई कफ है, जो दिन में खांसी ज़्यादा आती है, तो ऐसे समय हम अगर खांसी बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग है, डिस्टर्ब हो रही है, या खांसी के कारण बच्चे को उल्टी हो रही है, नींद नहीं लग रही है, तो ऐसे समय सिर्फ हम ड्राई कफ के सिरप देते हैं। खास करके जो बच्चों में सेफ है वो है डेक्स्ट्रोमिथर्पन कंटेनिंग सिरप। डेक्स्ट्रोमिथर्पन एक कफ सप्रेसेंट है, ड्राई कफ में हम यूज़ करते हैं उसको। सिरप फॉर्म में आता है, टैबलेट, एडल्ट में टैबलेट्स भी आती है। तो ये अपने डॉक्टर की सलाह से आपको, अगर ड्राई कफ है तो देना है, और अगर प्रोडक्टिव कफ है, वेट कफ है, जैसे कि आपको मैंने बताया रात में ज़्यादा रहेगा, अर्ली मॉर्निंग ज़्यादा रहेगा, इसमें स्पूटम या जिसको म्यूकस बोलते हैं वो गिरेगा बाहर, या छाती में से घर आवाज़ आएगा, ऐसा कुछ है तो वेट कफ है, आपको वेट कफ की दवा अपने डॉक्टर की सलाह से देना है। सो आशा करता हूँ आपको पसंद आएगा वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक।